डेकोरेशन हुई है साडे अहमदगढ़ जी, क्योंकि कल नूं साडे हैगा खाटू श्याम जी का जागरण। बहुत बड़ा पहला जागरण हो रहा वा, ते तुसीं भी जरूर आयो साडे जागरण ते। मौसम देखो जी कितना खराब होया पिया वा, मैनूं भी जुकाम जुकूम होया पिया वा। देखो पुल तो कितना लगदा मौसम का बुरा हाल है धुएं करके। तुसीं भी अपनी केयर रखो। ਆਪਾਂ ਲੈਣ ਆਏ ਸੀ ਦਵਾਈ, ਹੋ ਗਈ ਕੰਮ ਕਾਫੀ ਖਰਾਬ ਸੀਗਾ, ਚੀਕਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਬਹੁਤ ਸੀਗੀਆਂ ਧੂਏ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਲੈ ਲਈ ਹੁਣ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਲਾਈਟਾਂ ਸਾਡੇ ਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਖਾਟੂ ਸ਼ਾਮ ਜੀ ਦਾ ਜਾਗरण, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਆ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਆ ਇਹ, ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਇਓ। पहली बार जागरण हो रहा खाटू श्याम जी का उरे। अंदर का एरिया देखो, आ देखो अंदरला पंडाल बहुत ही वधिया सजाया होया। ते कल देखियो, तो कल सारा चलूगा। देखो लाइटां ही लाइटां। ते मेरा हाल भी देखो खराब ही आ, दाढ़ी नहीं कटाई है, सैटिंग नहीं की। दस्सियो तुसीं भी दाढ़ी रखीए या हल्की हल्की कटा लीए, कमेंट में जरूर दस्सियो। ते जुड़े रहो साडे नाल, ते कल देखियो खाटू श्याम जी जागरण साडे नाल, ते जरूर आयो। 7 बजे स्टार्ट आ कल तो। ते साडे चैनल नूं सबसक्राइब कर लियो, लाइक कर लियो, शेयर कर दियो जी। ते ठीक है जी, फिर मिलते हैं कल दे ब्लॉग च। ये पीलियां लाइटां ने जी, मोबाइल दे विच चिट्टियां लग रही होणगियां। और सामने पंडाल देखो कितना बड़ा खाटू श्याम जी का। ते अज मौसम ठीक सीगा, कल दोपहर तो बाद। ते अज इंडिया हार गई जी, चलो कोई गल नहीं, अगली बार सही। ग्यारह तरीक नूं जागरण कल शाम 7 बजे स्टार्ट। टाइम देखो जी, हाले 6 बजे ने, ते हनेरा हो गया, हो गई मौसम चेंज हो गया। जय श्री बालाजी, मैं कन्हैया मित्तल आ रहा हूँ 11 नवंबर को मंडी अहमदगढ़ पंजाब गांधी स्कूल के ग्राउंड में। आप सभी सादर आमंत्रित हैं, बढ़ चढ़कर पधारे। शाम को 8 बजे से बाबा का कीर्तन शुरू होगा। पहली बार भव्यता के साथ श्याम बाबा का ऐसा दरबार लगने जा रहा है जो अपने आप में देखने लायक है, दर्शन करने लायक है। तो आना ना भूले, जब तक है जिंदगी, फुर्सत ना होगी काम से, कुछ पल ऐसा निकालो, प्रेम कर लो शाम से। आइए मिलते हैं 11 नवंबर को मंडी अहमदगढ़ पंजाब। जय श्री कृष्ण। कौन करवा रहा है? ये जागरण खाटू सेवा मंडल अहमदगढ़ करवा रहे हैं। दीदी ये तो बहुत बढ़िया है। दीदी इसमें कौन कौन आ रहा है? यहाँ पर विश्व के प्रसिद्ध गायक कन्हैया मित्तल और उनके साथ साथ हरियाणा से परमिंदर पलक भी आ रही हैं। वाह दीदी, फिर तो मजा आ जाएगा। वैसे इस भव्य जागरण का क्या समय है? अगर हो सके तो शाम 7 बजे से पहले यहाँ पर पहुँच जाना। अच्छा चलो चलो जल्दी खाटू धाम के दर्शन करने चले। जय श्री श्याम दीदी। जय श्री